तो हेलो वेलकम गाइस, कैसे हो आप सब दोस्तों। जो कि एक्सरोडर एक बेस्ट एप्लीकेशन है। यानी कि अगर आप एक यूट्यूबर है दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर क्रिएटर्स हैं, अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हैं ना, तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली। क्योंकि दोस्तों अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाने के साथ साथ दोस्तों आप उसको कैसे एडिट करते हो, कैसे आप उसको सही तरीके से अपना पूरा प्रोसेस करते हो, जब जा कर के आप स्क्रीन का रिकॉर्डिंग कर पाते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो एक नंबर का ऐप है एक्स रिकॉर्डर, इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो, यानी कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको एक यूट्यूबर बनना है, अगर आप यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हो, तो आज के लिए बेस्ट वीडियो होने वाली है। तो दोस्तों कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर पर आने के बाद इसको आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों मैं इसको ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद इसका जो इंटरफेस है ना दोस्तों, हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो सबसे पहले तो इसका जो कि यहाँ पर जो आइकन है दो आ चुके हैं, यानी कि जो पेंसिल वाला है और यहाँ पर इसका आइकन है। तो दोस्तों इसका इंटरफेस हमारे सामने कुछ इस तरह से ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद गाइस इसमें सबसे पहले कुछ इस तरह से इसका जो इंटरफेस है वो आ जाएगा। अब आने के बाद दोस्तों जो भी आपने वीडियो रिकॉर्ड किया है इस रिकॉर्डर से, जो भी आपने वीडियो रिकॉर्ड किया है, वीडियो वाले सेक्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर सारा वीडियो आ जाएगा। लेकिन मैंने यहाँ से इसका कोई भी अभी वीडियो रिकॉर्ड नहीं किया है। इसके बाद दोस्तों जो भी आपने इससे फ़ोटो लिया है वो सारा यहाँ पर आ जाएगा। मैं फ़ोटो पर क्लिक कर देता हूँ, तो जो भी फ़ोटो है इसमें एक्स रोडर में वो आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों एडिट वाला ऑप्शन दिया जाएगा आपको यहाँ पर एडिट। तो एडिट पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर वीडियो को भी आप एडिट कर सकते हैं। एडिट वीडियो पर टिक कर देना और जो भी आपको वीडियो एडिट करना है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से जो भी वीडियो आपको एडिट करना है वो एडिट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ट्रिम वाला है। अगर किसी भी बेकार पार्ट को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इस वाले एप्लीकेशन में जा कर के कोई सा वीडियो आप यहाँ सही तरीके से ट्रिम कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों तीसरा है हमारा मैरिज वीडियो फ़ोटो, यानी कि आप फ़ोटो और वीडियो को मैरिज कर सकते हैं। वीडियो को कॉम्प्रेस बढ़ा या घटा सकते हैं, फ़ोटो को भी एडिट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। इसके बाद दोस्तों हमारा है सेटिंग का ऑप्शन। तो सेटिंग वाले ऑप्शन पर गाइस में जाता हूं तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि इसका जो इंटरफेस है हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। इसमें आपको वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है वो आपको बताऊंगा बिल्कुल भी। यहाँ पर जो मोस्ट है तो यहाँ पर फर्स्ट है आपका मोस्ट, जैसे कि ऑडियो सेटिंग। तो ऑडियो सेटिंग वाला ऑप्शन दोस्तों इस पर आपको टिक कर देना और यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस है ना वो आ जाएगा। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर इसका ऑडियो सेटिंग में माइक्रोफोन। तो माइक्रोफोन दोस्तों इसका जब यूज़ किया जाता है माइक्रोफोन रिकॉर्डिंग का, तो दोस्तों अगर आपको अपना खुद का यहाँ पर वॉइस ओवर देना तो आप माइक्रोफोन से आप यूज़ कर सकते हैं। और देन यहाँ पर दोस्तों अगर आपको अपना वॉइस ओवर रिकॉर्ड नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर आपको मोबाइल की जो अंदर की आवाज़ वो रिकॉर्ड करना है, तो आप इंटरनल ऑडियो से कर सकते हैं। अगर आपको मोबाइल के अंदर की और बाहर की दोनों साइड की अगर आपको रिकॉर्डिंग करना है तो इंटरनल एंड माइक्रोफोन आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप गेम से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों जैसे कि किसी भी स्टोरी को आप बताना चाहते हैं तो दोस्तों आपको माइक्रोफोन सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि वॉइस ओवर देना है। अगर आपको वॉइस ओवर नहीं देना है तो आप इंटरनल ऑडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ आपको यहाँ पर स्क्रीन का रिकॉर्डिंग करना है, तो आप म्यूट करके यहाँ पर स्क्रीन का रिकॉर्डिंग है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छा फीचर्स है इसमें, तो वो आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। वीडियो की क्वालिटी आपको इसमें मिलेगा 1080p में। और यहाँ पर दोस्तों आपको जैसे कि रिकॉर्डिंग मोड में आपको नॉर्मल मोड रखना है, तो दोस्तों इस तरह से आप एक्सरोड को यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। और आपको रिकॉर्डिंग करने के लिए दोस्तों आपको ये वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको टिक कर देना, तो यहाँ से आपका रिकॉर्डिंग है वो करना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस देख सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना एक्स रिकॉर्डर से रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया, तो यहाँ पर जो मेरा सेकेंड है वो यहाँ पर चल रहा है। और आप किसी भी पार्ट को आसान तरीके से बता सकते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से। आपको क्या चाहिए, यूट्यूब से रिलेटेड चाहिए, फेसबुक से रिलेटेड चाहिए, तो आपका सारा स्क्रीन का जो रिकॉर्डिंग है ना दोस्तों वो हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसान तरीके से एक्स रोड एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना, चैनल पर ना दोस्त सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।